हेलो गाइस, तो आज मैं फिर से आ गया। तो आज मैं सॉल्व कर रहा हूँ रुबिक्स क्यूब, वो भी इंडिया फ्लैग पर आंखें बंद करके। मेरी दीदी ने मुझे चैलेंज दिया। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ आप लोग लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। कर दिया? ठीक, चलो तो चैलेंज शुरू करते हैं। तो मैं ब्लू से करूँगा क्योंकि अशोक चक्र ब्लू होता है। 3, 2, 1 गो। तो मैंने कर दिया, आप देख सकते हो वो भी कम समय में। तो आज के वीडियो में इतना ही, बस एक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू।